दिया था प्रभु जी, और उसको 11 साल पूरे हो चुके हैं पिता परमेश्वर। आपको धन्यवाद देती हूँ, तमाम दुख तकलीफ परेशानी के बावजूद भी पिता परमेश्वर, दुख तकलीफ के बावजूद भी आपने बचाया। धन्यवाद स्तुति के प्यारे परमेश्वर, इतने सुंदर उपकार के लिए पिता परमेश्वर। प्यारे प्रभु जी, नई कक्षा दिया पिता परमेश्वर, सफलता दी है जीवन में प्रभु जी। इन तमाम जीवन की सफलताओं के लिए आपका धन्यवाद। धन्यवाद उसके माता पिता के लिए प्रभु जी, जो परवरिश में उसकी सेवा में रात दिन एक करते हैं, उसकी हिफाजत करते हैं। हम धन्यवाद करते हैं पेरेंट्स के लिए भी प्रभु जी, को समझ ज्ञान देना ईश्वर, अपने स्वर्गीय भंडार से कर देना पिता परमेश्वर। हर एक आवश्यकताएं पूरी करते हैं, आपका धन्यवाद। जो भी कमी घटी जीवन में रह गई है पिता परमेश्वर, अपनी परिस्थिति के हिसाब से पिता ये आगे बढ़ते, आपका धन्यवाद। धन्यवाद प्रभु जी, इनकी आवश्यकता को पूरा करना, घर गृहस्थी को पिता परमेश्वर संभाल के रखना। इनके पारिवारिक जन के लिए और भी जो परिवार में है पिता, इनके भाई बहन है पिता, जो भी रिश्तेदार है सबके लिए प्रार्थना करती हूँ, सबको नाम नाम आशीष देना पिता परमेश्वर। धन्यवाद करती हूँ अपने लिए प्रभु जी, आप अपनी सुरक्षा में रखते, हिफाजत में रखते। धन्यवाद धन्यवाद पिता परमेश्वर। शरीर में जो तकलीफ थोड़ी बहुत है पिता, कंट्रोल में रखना ईश्वर राजा। हम लोग प्रभु जी कि हम आपके तरफ अपने जीवन को व्यतीत करने वाले हो सके, शैतान को देखिए देख सकते उसके चारों से बचा के रखना पिता परमेश्वर। कोई भी आक्रमण मेरे परिवार पे न होने पाए पिता परमेश्वर। हम ये रुई की बर्थडे की गुब्बारे फुला रहे हैं। आज है रुई का बर्थडे। काफी है पापा, काफी है, बहुत है। आज है 25 अप्रैल और आज मेरी बेटी का बर्थडे है। और मेरे घर में पापा मम्मी आ रखे हैं, रुई के नानी, और मैं फुला रहे हैं बलून। वो देखो बाहर का बुला है पानी पीने, उड़ गया। काफी है, बांधो उसको। और फ्रेंड्स, रुई तो स्कूल जा रखी है अभी, और रुई के पापा भी ड्यूटी चले गए हैं, और सुबह का बज रहा है अभी 9:30। और अभी हम लोग बलून्स फुला रहे हैं, रूम डेकोरेट कर देते हैं। तो रुई के लिए सरप्राइज़ है, और शाम को उसका बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे। तो इसलिए अभी हम रूम सजा रहे हैं। और इसमें एक ये निकला है स्टार, ये देखो, ये स्टार भी था इसमें। और ये ब्लू और वाइट कलर का है, और इसमें कुछ गोल्डन ये स्ट्रिप्स भी हैं। तो ये भी हम वॉल पे लगाएंगे। फॉयल फ्रिंग कर्टेन, ये हम वॉल पे लगाएंगे। और इस पे ये भी है। वेरी गुड पापा। आज सारी पेट की हवा बलून के अंदर जाएगी। पेट की हवा बलून के अंदर जाएगी। रुको ना, रुको, पापा ने एक साथ लागे सारे। ऐसे पूरा ये ऐसे फंसेगा ना, ये देखो, ये ऐसे फंसेगा। आप जब ये लगेगा फिर तो आएगा। यहाँ दोस्तों, बाई बढ़ा दो पहले, बाई पे अच्छा हटाओ पहले, बाई बढ़ा लो पहले। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे चल रहा है हम लोग का अभी फ़ोटोशूट, और मम्मी को बहुत शौक है फ़ोटोज़ खिंचाने का। तो मम्मी यहाँ पे फ़ोटोज़ खिंचा रही है, और थोड़ी पापा के साथ भी पिक्स ली है। और अब है रुई का इंतज़ार कि रुई कब आएगी और कब बर्थडे सेलिब्रेशन होगा। और अभी हमको मार्केट भी जाना है, मम्मी को और मेरे को, क्योंकि रुई का केक लेके आना है। तो अभी जाएंगे अब हम मार्केट। तो हमने बच्चे का बर्थडे का शाम की तैयारी कर दी है। अभी हम तीनों ने मिलके
तो ये हैप्पी बर्थडे का स्टिकर वगैरह लग चुके हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा है हमको। हमारा बच्चे का 11th बर्थडे हम सेलिब्रेट करेंगे आज, तो इसमें खुशी ज़्यादा है। तो आप सबको भी, आप हमारे पार्टी में आइएगा, एंजॉय कीजिएगा हमारे साथ और शाम तक बने रहिए हमारे ब्लॉग में। बाय। तो फ्रेंड्स, आज मम्मी बना रही है हमारी बिरयानी, स्पेशल लंच दोपहर के लिए। हाँ, स्पेशल लंच आज बन रहा है बिरयानी। तो उसके लिए चिकन का पहले यूज़ करेंगे, पहले चिकन तैयार करेंगे। चिकन फ्राई हो रहा है पहले अभी, और फिर राइस जो बनता है वैसे मम्मी बनाएगी आज अपने स्टाइल में। तो मैं आपके साथ मम्मी की रेसिपी शेयर करती हूँ आज। अब मुझे करनी है धनिया साफ़, क्योंकि हम साथ में बनाएंगे चटनी, हरी धनिया की चटनी बनाएंगे। और मम्मी क्या कर रहे हो आप? मैं बिरयानी के लिए मसाले निकाल रही हूँ, चावल फ्राई करूँगी, तो उसके लिए गरम मसाले चाहिए होते हैं। तो इसमें से डब्बे से बिरयानी के लिए मसाले निकाल रही हूँ। स्कूल से वापस आ चुकी है। और रूही, कैसा रहा आपका आज का स्कूल का दिन? बहुत बढ़िया। और रूही अभी यहाँ पे लंच कर रही है। और ये बना है फ्रेंड्स बिरयानी तो नहीं बोल सकते, चिकन फ्राइड राइस बना है ये। और मम्मी यहाँ पे सबको खाना सर्व कर रही है। तो अब हम खाना खाते हैं फ्रेंड्स। और ये बनाया रायता, और ये रायता है, और एक चटनी, साथ में चटनी है। कैसा हो रहा है रूही? नेक्स्ट लेवल का। और पापा भी वहाँ पे खाना खा रहे हैं। और ये रही मेरी प्लेट। तो अब मैं भी खाना खाती हूँ फ्रेंड।